I need a weapon. Watch out! ये होता है स्नाइपर ट्रेनिंग। यहाँ पे मैं अभी भूल चुका हूँ ना, मुझे नहीं याद। मुझे यहाँ पे मिलती है पिस्टल, जिससे मैं शायद स्किल कर लेता, मुझे याद नहीं है। लेकिन यहाँ पे बड़ी बड़ी हमारी और हमारे टीममेट भाई होती है और मैं इन्हें मारता हूँ। अब आप देखिए मैं यहाँ पे बंदे के पास रश करने तो मेरे टीममेट शायद उसी बंदे को मार देता है, पता नहीं। आप देख सकते हैं, मुझे लगता है ये एक बंदा नॉक पड़े, लेकिन नहीं, इससे गैस कर लेते हैं, इसलिए मैं इससे दूर ही हट जाता हूँ। यहाँ पे मुझे अच्छा रिस्पेक्ट मिलता है। लग रहा है यहाँ पे हो जाता है। Hey, I'm hurt. Give me a hand. बन जाता हूँ मैं सोचता हूँ, फिर मैंने सोचा नहीं, यहाँ पे मेरी Form up on me. मुझे बंदा नहीं मिलता है, भागने लग जाता हूँ। सोचता हूँ काम वाले भाई साहब को किसी तरह मारूं, लेकिन मैं चाहता हूँ अपने टीममेट के पीछे जाता हूँ, मुझे मिल देना तो बैठा होता है ऐसे ही थोड़ी दोस्ती याद बनाने के लिए। जिन दोनों जा रहे हैं सीधे नीचे भाई दोनों
on me! ऑन करके भाई साहब, ऑन दे दे। मैं सोच रहा हूँ I got supplies! नॉक नहीं होती, यही गंदा सॉरी सॉरी सॉरी। ये मुझे नॉक कर देते हैं, काश रिवाइव कर दो ब्रो। मैं ना माइक में बोल रहा हूँ तो प्लीज रिवाइव ऐसे बोल रहा हूँ तो प्लीज रिवाइव ऐसे बोल रहा हूँ तो मैं कोशिश करता हूँ, प्लीज रिवाइव। यहाँ पे होता है क्या, हम रिवाइव हो जाते हैं नंबर 4 के जैसे। सॉरी मैं थोड़ी Head toward this हो point! जाता हूँ। फिर मैं सोचता हूँ करूँ क्या, बंदे तो मिल नहीं रहे, लाइफ भी 13 थे। सेना नहीं, हम सारों को हटा के थे 9 बंदे। लाइक मैं उनकी तलाश में, एक तो मेरी हेल्थ नहीं बढ़ी, उनके पास कोशिश करता हूँ बंदे ढूंढने की, लेकिन मिलते नहीं है। नंबर 1 को शायद कोई मारता है, इसलिए मैं उसके पास जा रहा होता हूँ। फिर मैं वापस उसके पास जाता हूँ तो यहाँ से शूट आती है, मैं इधर भाग जाता हूँ। अब आपको भी देखनी चाहिए। किसी भी हालत में मरना नहीं है, क्योंकि 3 किल तो बचे हैं। लेकिन ये मुझे कर देंगे। Watch out! की कोशिश किसी रोड से जा रहा होता हूँ हुआ था। Hey! I'm hurt! Give me a hand! बस किसी ने मरना ही था, क्या करते नहीं। अल्लाह हाफिज।